Hey friends, hello, good morning. So today I am at Sanaghagra picnic spot. तो मैं ये फ्रंट कैमरे से वीडियो बना रहा हूँ तो आपको इन्वर्टेड केओंझर में है. इट्स अ वेरी ब्यूटीफुल वाटरफॉल Sanaghagra बोल के एंड आई एम गोइंग टू टेक अ टूर ऑफ दिस प्लेस एंड इसी के साथ मैं वीडियो बनाऊँगा. तो like this video अगर आपको अच्छा लगा and share with your friends and do visit this place. And it's surrounded by mountains हर तरफ चारों तरफ और that is the place वो पीछे Sanaghagra. तो वहाँ पे हम घूमने जाएंगे and I'm making a video of the entire place and So this is the entrance to Sanaghagra Waterfall at Keonjhar. It's a beautiful place, beautiful tourist picnic spot and you can come. अभी winter चल रहा है. Today is 16th December 2021 and these are some rates. ठीक है, for parking and यहाँ पे per person entry fees. Here's the ticket counter. It is 15 rupees per person. Luggage counter पीछे is the parking for 2-wheelers. और यहाँ सामने हमारे गार्ड भैया खड़े हैं स्टॉप लगा के. This is for the 4-wheelers. In front there is the parking for 4-wheelers. तो आप अपने कार्स वगैरह यहाँ पे पार्क कर सकते हैं. पार्किंग चार्जेस मैंने आपको दिखा दिया है. So there is a beautiful park garden over there. Cute small monkeys are also roaming here and there. तो उनके साथ भी आप ज़्यादा छेड़खानी मत कीजिएगा, काट देंगे. And right to the left here are some food stalls, fast food and other kind of stalls जो यहाँ पे आप थोड़ा बहुत खाना वगैरह खरीद सकते हैं. And classical traditional music is playing over here. It's a very beautiful day. और अभी टाइम हो रहा है अगर मैं आपको दिखाऊं, it's 12:20 and it's December 16th. If I can show you the time, ठीक से उतना दिखाई नहीं दे रहा है because brightness कम है. Anyways, so here are some food stalls. आप यहाँ से खाना खरीद सकते हैं. And here's a beautiful boating place. The beautiful boating place. आप अपने फ्रेंड्स लोग के साथ, फैमिली के साथ जब आएंगे आप यहाँ पे, पेड बोटिंग है ऑब्वियसली, आप यहाँ पे बोटिंग कर सकते हैं. एंड बीच में एंड दिस बिग पॉन्ड, लेक तो बोल नहीं सकते बट इट्स लाइक अ पॉन्ड. यू कैन सी द स्टैचू ऑफ लॉर्ड शिवा. शिव जी का स्टैचू है. आई कैन जूम इन. ब्यूटीफुल स्टैचू ऑफ लॉर्ड शिवा और उनके चारों ओर आप परिक्रमा कर सकते हैं while doing boating. वाह, व्हाट अ कॉन्सेप्ट है ना. कार्तिक ने उनके चारों तरफ घूम के उनका परिक्रमा किया था. आप बोटिंग करके उनके चारों तरफ परिक्रमा कर सकते हो. सो दैट्स अ नाइस कॉन्सेप्ट. एंड सो अल्कोहल इज स्ट्रिक्टली प्रोहिबिटेड. मतलब ना फाइन पड़ जाएगा. ओके. एंड या सच अ ब्यूटीफुल प्लेस. आप यहाँ से उतर के आप जा सकते हो फॉर द बोटिंग. लेट मी टेक यू नियर देयर. अ वेरी ब्यूटीफुल व्यू ओवर देयर. मैं यहाँ पे आज अकेले आया हूँ तो साथ में कोई है नहीं बोटिंग करने के लिए. सो आई विल जस्ट शो यू हाउ अदर्स आर एंजॉइंग द टाइम ओवर हियर. एंड यहाँ पे आप देख सकते हो इट्स अ वेरी ब्यूटीफुल सीनरी ओवर हियर. भैया कितना लेते हैं बोटिंग का चार्जेस? पर पर्सन 20 रुपीज़. तो 4 जन बैठ सकते हैं. 80 रुपीज़ फॉर बोट राइड. कितना टाइम बोटिंग कर सकते हैं? हाँ, 15 मिनट तक. तो 80 रुपीज़ फॉर 4 पर्सन, 15 मिनट तक आप बोटिंग कर सकते हैं. वेरी ब्यूटीफुल एनवायरनमेंट यहाँ पे आज. बहुत ही सुंदर आप देख सकते हैं चारों तरफ क्योंकि विंटर है और अभी ऑब्वियसली लोग पिकनिक करने आते हैं. तो आप देख सकते हैं इट्स अ वेरी ब्यूटीफुल सीनरी ओवर हियर. एंड पानी ये क्या बहुत ज़्यादा डीप है?
तो लाइफ जैकेट वगैरह ज़रूरत नहीं है? लाइफ जैकेट जरूरी है। मतलब आपको सब कोई पहनते हैं तो कंपलसरी है। ग्रेट ग्रेट। तो सेफ्टी का यहाँ पे पूरा ख्याल रखा जाता है। लाइफ जैकेट सबके लिए कंपलसरी है। एंड आप आ सकते हैं 80 रुपीज़ में 4 जन 15 मिनट के लिए बोट राइड ले सकते हैं और शिव जी का आप परिक्रमा कर सकते हैं। सो सच अ ब्यूटीफुल स्टैचू ऑफ लॉर्ड शिवा। और चारों तरफ यू कैन सी इट्स जस्ट ग्रीनरी एंड ग्रीनरी। हर तरफ आपको बस यहाँ पे ग्रीनरी मिलता है। सो लेट अस मूव ओवर फ्रॉम हियर। और अभी हम आई विल शोइंग यू द अदर पार्ट्स ऑफ दिस प्लेस। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। So guys, I'm still near that pond at Sanaghagra Waterfall. So let me show you the place. यहाँ से आप सीढ़ी से ऐसे चढ़ के जा सकते हैं। ये चारों तरफ तो ये लेक है, I mean pond है फॉर बोटिंग। एंड हियर इज़ द वे। हम वहाँ से घूम के ऐसे घूम के यहाँ से आ गए हैं। And here's the way to the waterfall, the staircase to waterfall. आज अच्छा एक्सरसाइज हो जाएगा मेरा। So it's a beautiful place. Come here with your family, with your friends, with your loved ones, or people you are new strangers also. They will also become your friends. It's a beautiful place है। आप देख सकते हैं मैं जैसे जा रहा हूँ standing on this stairs। अच्छा आज एक्सरसाइज होने वाला है। एंड आई एम गोइंग टू गेट माई 10,000 स्टेप काउंट ईजीली टुडे आई थिंक। सो हम लोग चढ़ रहे हैं यहाँ पे सीढ़ियों पे। एंड ऑलरेडी मेरे जो सांस है थोड़ा बहुत फूलने लगे हैं। इट्स अ ब्यूटीफुल प्लेस। आई शो यू द टॉप व्यू। और हम यहाँ पे चढ़ के जा रहे हैं। यहाँ पे हमारे बंदर भाई साहब हैं और अंकल जी उनको बादाम खिला रहे हैं। तो इनके साथ ज़्यादा छेड़खानी मत कीजिएगा। एंड हम थोड़ा ऊपर आ चुके हैं। सो इट्स अ नाइस प्लेस। और बैठने के लिए बहुत सारे जगह आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। एक डायनासोर भी है, आई मीन स्टैचू। एंड सेल्फी पॉइंट राइट। तो यहाँ पे आप खड़े होके सेल्फी ले सकते हैं। बट हम नहीं जाएंगे क्योंकि वहाँ पे कुछ लोग बिजी हैं। सो देन यू कैन गो अराउंड द प्लेस। और आज मैं जो कॉलेज में आया था OOS ओडिशा स्कूल ऑफ माइनिंग इंजीनियरिंग OSME कॉलेज, स्टूडेंट्स लोग का आज एग्ज़ाम है। सो कंपनी देने के लिए साथ में कोई था नहीं, अकेले ही आना पड़ा। आप भी अकेले आ सकते हैं, ऐसे कोई दिक्कत नहीं है। गूगल मैप ऑन कीजिए, आ जाइए। मेरे सांस ऑलरेडी फूलने लगे हैं। यही होता है जब आप एक्सरसाइज नहीं करते हैं। थोड़ा बहुत चलने के बाद ही आप टायर्ड हो जाते हैं। सो यू कैन सी इट्स अ ब्यूटीफुल प्लेस ओवर हियर। भाई वाटरफॉल टा को बेटे इस ये पढ़े ओके। तो यहाँ पे कुछ फ्रेंड्स हैं, उन्होंने कहा, फ्रेंड्स एज इन टूरिस्ट हैं, उन्होंने कहा वाटरफॉल इस तरफ है तो हम उसी तरफ जाएंगे। पार्क में यहाँ पे कपल्स बैठे हैं तो हम उनको डिस्टर्ब नहीं करेंगे क्योंकि दैट इज़ कॉल्ड बीइंग सिविलाइज्ड। एनीवेज सो सनघागरा वाटरफॉल राइट यहाँ पे इट्स शोइंग द राइट। वाओ दैट इज़ द वाटरफॉल। अब फिर सीढ़ियों से आपको उतरना पड़ेगा। हाँ राइट, देयर इज़ द ब्यूटीफुल वाटरफॉल एंड यू कैन सी द मैजेस्टिक वाटरफॉल। अच्छा छोटा सा है, इतना भी बड़ा नहीं है, बट इट्स ब्यूटीफुल, इट्स वेरी ब्यूटीफुल एंड यू कैन एंजॉय योर टाइम हियर। बंदरों से बच के फल वल जाना खाना मत लाइएगा, झपटा मार के ले लेंगे। और कुछ बंदर तो फ़ोन भी लेके चले जाते हैं, सो बी केयरफुल। एनीवेज सो आई एम हैविंग अ ग्रेट टाइम हियर एंड लेट मी शो यू द रोरिंग waterfalls of Sanaghagra and
कैन हैव अ ग्रेट टाइम विथ योर फैमिली। यहाँ पे ये देखिए, इट्स अ ब्यूटीफुल व्यू ओवर हियर एंड सोचेंगे बार बार एंड क्यों बोल रहे हैं। तो यस, नया नया व्लॉग बना रहा हूँ यार, थोड़ा बहुत गलती तो हो जाएगा, है ना। बेयर विथ मी। एनीवेज, तो हम ये आ चुके हैं near this place. A beautiful waterfall that's roaring down from a height of over 30 feet, I guess. Yeah, it's like around 25 to 30 feet high. Not a very huge waterfall. It's not very tall waterfall, but the water, source of water is awesome, as you can see over here. It's really looking very beautiful. बहुत ही खूबसूरत वाटरफॉल है। कंटिन्यूस फ्लो ऑफ वाटर थ्रू आउट द ईयर। आप कभी भी आइए, यू कैन एंजॉय दिस ब्यूटीफुल साइट। यहाँ पे स्टील की रेलिंग भी है, so there is no reason to get worried। 100% सिक्योरिटी का यहाँ पे इंतज़ाम किया गया है। आप उतर नहीं सकते, आप वहाँ पे unless until you have permit, वो आप नहीं कर सकते, बट यू कैन एंजॉय दिस ब्यूटीफुल व्यू, माउंटेन, हिली एरिया, वाटरफॉल gurgling down, making roaring noise, and people are enjoying their time over here. The beautiful place। और यहाँ पे बैठने के लिए भी बहुत अच्छा सुविधा है। आप यहाँ पे बैठ सकते हैं, थोड़ी देर गप्पे शप्पे मार सकते हैं अपने फ्रेंड्स फैमिलीज के साथ। You can have a good time, and this is the waterfall that I was talking about. So it's a small waterfall, a very humble place to spend your time with your family, and here is a barrier। आप इसके पार आप जा नहीं सकते, because that would be illegal। और वो पानी फिर यहाँ से आके बहते हुए नीचे जा रहा है step by step, and you can see all over here it's a hilly area surrounded by hills and mountains in Keonjhar. Sanaghagra Waterfall is really very beautiful, awesome। So friends, when you get time, आप आइए Sanaghagra में, आके आप enjoy कीजिए and have good time at this beautiful waterfall। Come with your family, come with your friends, and enjoy the beauty of Keonjhar, the natural beauty of Keonjhar। So this is Saurabh Chakravarti। Subscribe to my channel, like this video if you like the content। और कुछ खास था नहीं, but I thought of making a small video। ऐसे छोटे छोटे वीडियो से ही तो हम मतलब क्रिएटर बनेंगे, तो hopefully, and hoping to make many more videos with new places of Odisha। Signing off from Sanaghagra। Love you all, take care, bye bye।